ब्लॉग में हम देखेंगे कि बर्गमैन कैसे खोलना है। तो हमारे पास टोटल लॉस गाड़ी आया हुआ है, देख सकते हो आप, टोटली लॉस है इधर से। तो चलो दोस्तों बताते हैं आपको कैसा खोलना है। तो आ गया, ये पैनल हमने निकाल दिया है और इसके ऊपर की भी कांच निकाल दी है। अभी अल्लो हम सब खोल रहे हैं। आ गया, इधर भी करना पड़ेगा। मीटर भी निकाल दिया है पूरा, टोटली मीटर निकाल दिया इसका। चालू होगा। बैटरी इधर दिखा सकते हो। इसका बैटरी भी जो है वो चूहे ने खा लिया है पूरा, और वायरिंग भी कट किया है चूहे ने पूरा। तो टोटल अभी काम कर रहे हैं हम। पीछे पीछे पीछे। आधे से ज़्यादा हमने अभी बाइक खोल दी है टोटली। अभी कस्टमर को फ़ोन करेंगे और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। ब्लॉग में बताएंगे नेक्स्ट वाले कि कैसे पूरा खोलना है और क्या करना है, और जोड़ते समय भी हम आपको बताएंगे।